बारिश से सर्दी के तेवर हुए तीखे, अगले 3 दिन घना कोहरा। बारिश के बाद गलन बढ़ गई है। मौसम विभाग के अनुसार अब कोहरा छाया रहेगा। वहीं 15 जनवरी को भी बारिश हो सकती है। आगरा में बारिश के बाद गलन ने कपकपी छुड़ा दी है। रविवार को पूरे दिन सूरज की लुका छुपी रही। सर्द हवा ने लोगों को घर में कैद रहने के लिए मजबूर कर दिया। मौसम विभाग के पूर्वानुमान केंद्र के मुताबिक अगले 3 दिन घना कोहरा छाया रहेगा। 15 को फिर बारिश के आसार है। उधर कोहरे के कारण ट्रेनों की रफ्तार थम गई है। बसों को भी निरस्त किया जा रहा है। बारिश से आलू की फसल को नुकसान हुआ है। शनिवार को 7 मिली बारिश रिकॉर्ड की गई। रविवार को अधिकतम तापमान 18.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से करीब 2 डिग्री कम रहा। इसी तरह न्यूनतम तापमान 11.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।